कलाबुरागी के चित्तापुर तालुक से एक बहुत ही दुखद खबर सामने आ रही है। मारदगी विलेज में कुदरत के कहर ने किसान की मेहनत पर पानी फेर दिया है। तेज आंधी और भारी तूफान हैवी विंडस्टॉर्म की वजह से किसान मनोहर कुलकर्णी के खेत में पपाया की पूरी फसल तबाह हो गई है। आपको बता दें कि मनोहर जी ने 8 एकड़ की जमीन पर पपाया की खेती की थी। भारी हवाओं ने पूरे बगीचा को जमीन दोज कर दिया है। इस वजह से लाखों रुपए की कीमत का पपाया अब मिट्टी में मिल गया है। एक झटके में मनोहर कुलकर्णी की महीनों की मेहनत और लागत बर्बाद हो गई है। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Royal PU College of Science and Commerce, Imran Silk House, Al Sharia Group of Institutions, and by Ideal with G. This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Royal PU College of Science and Commerce, Imran Silk House, Al Sharia Group of Institutions, and by Ideal with G.